हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बताएंगे हुंडई एक्सेंट का गियर बॉक्स। तो हुंडई एक्सेंट का हम लोग गियर बॉक्स पूरा खोल लिए हैं और इसमें 2 नंबर गियर का प्रॉब्लम था जो कस्टमर बता रहे थे। और ये रियल व्हील ड्राइव का है और इसका ये हुआ 1 नंबर गियर, ये रिवर्स और ये 2 नंबर, और ये हुआ ऊपर वाला 3 नंबर, और इसके ऊपर वाला जो है वो 4 नंबर गियर है। और ये पीछे जो दिख रहा है आपको, ये रिवर्स का गियर है। और हम लोगों ने पहले से 5वें नंबर गियर खोल कर रख दिए हैं, क्योंकि कवर उतारने से पहले ही 5वें नंबर गियर खोलना पड़ता है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।